कोई अपना लक साथ में लेके नहीं आता, वो बनाना पड़ता है। अगर आपके पास रिस्क लेने का एटीट्यूड है, इसका एक ही फंडा है, हायर द रिस्क, हायर द प्रॉफिट। कैमरामैन जल्दी फोकस करो। ये कोई शक नहीं। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, फिर मुश्किल क्या और आसान क्या, बस ठान लिया तो ठान लिया। करती थी ये कनेक्टिंग रॉड हम इसको बोलते हैं। ये चीज का हमारा क्या था, यहाँ से पिन जो होता है और बैरिंग वो खराब था। सिर्फ हमने सिंपली इसका पिन डलवा दिया और इसका बैरिंग, ठीक है ना, अंदर छर्रा बैरिंग होती है वो हमने चेंज कराया, पूरा कनेक्टिंग रॉड नहीं चेंज कराया, ठीक है। और बैरिंग हमारा बिल्कुल दोनों का दोनों ठीक है। तो यही चीज का हमारा साउंड था। ये पहले बहुत ही ज्यादा खट खट करती थी, अब ये